हाय सोशल इन्वेस्टमेंट चैनल। आज बहुत अच्छा मौसम है और दिल्ली की मेन रोड पे हम दिल्ली गेट रोड पे, और ये समा बहुत बादलों ने और बारिश ने अच्छा बांध दिया है। और एक तरह से हम कहते हैं ये दिल्ली है और ये ग्रीन दिल्ली है, क्योंकि ग्रीन इज़ रियल न्यू गोल्ड। एंड बहुत सुंदर, बहुत ज़्यादा ग्रीनरी, बहुत फ्रेश एयर है आज और मौसम बहुत अच्छा है। इट इज़ एब्सोल्युटली रोमांटिक वेदर। और ये वो एरिया है दिल्ली का विच इज़ क्वाइट, विच इज़ गिविंग यू अ लॉट ऑफ पॉजिटिविटी एंड माई फेवरेट प्लेस। एंड देन दिस इज़ वी जस्ट सॉ इट इज़ क्लोज टू प्रगति मैदान, इंडिया गेट साइड। एंड हर कोई अपने इस मौसम का लुत्फ़ उठाना चाहता है।